Assalamu alaikum. Today I'm meeting an actress who took a break for a while and then made a return to TV. And it was a great return because she started off with roles that immediately got noticed. They were impactful. She stood out in them. But I think whatever she does, she may do all the brilliant roles under the sun. Lekin jo ek cheez unko bahut unke saath hamesha unke introduction mein shamil hogi wo ye ke she had a father who was one of Pakistan's most exceptional talents, actor Talat Hussain, who recently passed away. And I'm so happy to be talking today to Tazeen Hussain. How are you? I'm fine. Thank you so much. That's such a lovely intro that you just gave. Thank you for meeting me. I know your schedule is very crazy, hai, from teaching to shooting, all night shooting. Yes. I'm doing a play जिसके अंदर events हैं और हमारी drama industry में जब events shoot हो रहे होते हैं तो वो night में आप मतलब रात के 9 बजे शायद start करते हैं और फिर सुबह के 5 बज जाते हैं तो हम फजर पढ़ के फिर घर जाते हैं. ओके अच्छा इतने 5 बज जाते हैं सुबह के. एंड जाहिर है उससे पहले क्योंकि इवेंट होता है तो आप सब तैयार भी बड़े प्रॉपर होते होंगे, वेयरिंग शादी क्लोथ्स विद शादी मेकअप एंड शादी हेयर स्टाइल्स. या सो इट्स क्वाइट टीडियस बट आई मीन इट्स पार्ट ऑफ द गेम आई गेस. So, you know, it looks like fun on TV. You know, usually जो शादी वाले sequences होते हैं वो बहुत शौक से देखे जाते हैं, वो शायद ज़्यादा notice होते हैं. हाँ. उसमें आप लोगों के कपड़ों की तस्वीरें आती हैं social media पे. हाँ. वो सबसे tedious होते हैं शायद. Yes. उसकी अपनी charm होती है. The fun part is that सब लोग साथ होते हैं तो it's like वो almost like a replication of you know the halla gulla chadis and things like that. But yes, the tedious part is the tedious part, and people like me who don't enjoy dressing up too much, it Achha. Becomes a bit more tedious for us. Achha. And you're playing a mother. I'm playing a mother drama. To Yumna, and it's a serial for Hum TV. Okay. And I'm appearing with my hero from yesteryears, Faisal Rehman, is part of the cast. Ah. And so I'm really excited and looking forward to that. And also working with Saqib Khan for the first time. Mm-hmm. And I can say that it's been a brilliant experience. Bahut maza aa raha hai unke saath kaam karke. He brings a lot of detailing and minute focus to characterizations, lines, the frame. So it's really interesting working with him. I'm having fun. Achha. I'm so glad to hear that that you're having fun. You've been having fun overall ever since you came back to acting. Ye bataye. Haan, alhamdulillah, I think I've been lucky to be part of projects where I've worked with great directors, great co-stars, because it's not just about direction, it's also about your equation or your chemistry with your co-stars. And I think I've been blessed to have great cast members. I can mention a few, jaise ki Yuhi mein you know Maya thi, Maha thi, Tahira Appa thi, unke sath meri badi zabardast equation develop ho gayi thi. So intelligent actors and great chemistry with them, it will immediately शो ऑन स्क्रीन. या वो आपका बिल्कुल शो करता है. फिर आई वुड लाइक टू मेंशन शहजाद विद मी इन जुल्म. आई मीन ही वाज सच अ प्लेजर टू वर्क विद. व्हाट अ पॉजिटिव ह्यूमन बीइंग. एंड वो ना अपने साथ सबको लेके चलता है, तो जिस दिन मैं डाउन होती थी या थकी हुई होती थी ना, ही न्यू हाउ टू ब्रिंग मी अप. सो वी डिवेलप दैट काइंड ऑफ अ बॉन्डिंग. आई थिंक दैट कैरीड ऑन स्क्रीन एज वेल, द मदर सन बॉन्डिंग. एंड अ लॉट ऑफ पीपल स्पोक अबाउट दैट कि आपकी और शहजाद की बहुत खूबसूरत रिलेशनशिप थी, तो दैट वॉज लवली. उसके अलावा जैसे अभी मावरा के साथ मैंने काम किया, व्हाट अ मेटिक्युलस यू नो प्रोफेशनल एक्ट्रेस, ग्रेट फन टू वर्क विद. एंड नाउ यमुना, आई एम हैविंग अ ग्रेट टाइम. इंटेलिजेंट एक्ट्रेसेस, वेरी गुड ह्यूमन बींग्स, बहुत मज़ा आ रहा है. अच्छा, इतनी अच्छी वाइब्स हैं आपके ड्रामा सेट्स पे. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह. You came back after such a long time, and you came back and the first drama you did was Ehtishamuddin's Yuhi, and then so on and so forth. So, aate hi achhe achhe roles aaye aapke paas. Waqai Allah ka shukr hai yaar, nazar nahi lagao. Haan, lekin mashallah, chale nazar nahi lagegi ab. Mashallah keh diya, but kaise aate hi kaise achhi achhi scripts aayi, kaise hota hai ke you know, did you send out feelers? बहुत दिनों पहले से क्या लोगों से बात चल रही थी अबाउट कमिंग बैक टू टीवी?
क्या कोई दोस्त ऐसे हैं जिन्होंने आपको स्क्रिप्ट्स दी ऐसी? पहली बात तो ये है कि आई एम नॉट मच ऑफ अ प्लानर. अच्छा. हाँ, आई बिलीव इन गोइंग विद द फ्लो. ठीक है. सो माई entrance back into television was a chance meeting on social media, and not even a meeting, a message on social media. And I didn't do Yoohi first. My first playback was with Mehreen Jabbar, who I have worked with extensively when I was younger. हाँ, वो बाद में air हुआ बस. वो air बाद में हुआ. जी जी जी. So वहाँ से मैं enter हुई, and Allah का करना होता है. वहाँ पर एहतिशाम was with me in that serial. एंड एहतिशाम ने मुझसे पूछा कि तुमने काम करना है, तो मैंने कहा कि मैं इतने अरसे के बाद ये कर रही हूँ, एंड आई वॉज गोइंग टू डू दिस लाइक अ लिटिल टेस्ट विद दिस वन, कि मैं कैसा फील करती हूँ, बिकॉज कमिंग बैक ऑन स्क्रीन आफ्टर 20 ईयर्स इज़ ह्यूज, यू नो. सो एंड ही सेड, कैसा लग रहा है? मैंने कहा इट्स बीन फन. तो ही सेड, फिर करोगी? मैंने कहा हाँ करूँगी, आप कब कुछ करेंगे तो बताइएगा. बस वो बात ख़त्म हो गई. 6 महीने के बाद तकरीबन आई गॉट अ कॉल फ्रॉम हिम. And that's how Yoohi happened, right? And Jurm aired baad mein, Yoohi aired first. So I believe that when there it's time for you to get something, to wo mil jati hai. Now, dusri cheez jo aapne ki na, wo mein also I need to give credit to that. Friends and legacy, aapne mere abba ki legacy ki baat ki. So I think do cheezein hoti hain. Yes, I am privileged and I am blessed to be carrying his legacy, which sort of like, I think, puts me above perhaps other people in people's perception. That's not how I think about myself. Let me clarify that. Uh-huh. But people might perceive me as something slightly different or a person that has a different kind of a space. ठीक है? अब ये इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से कुछ हो गया और अब्बा की लेगेसी है जो मैंने इनहेरिट कर लिया. ठीक है? लेकिन उसके साथ ये होता है कि क्योंकि जब आप काम करते हैं तो आपकी रिलेशनशिप्स बनती हैं. आई थिंक आई हैव बीन लकी टू हैव गुड रिलेशनशिप्स विद पीपल इन द पास्ट, एंड अ लॉट ऑफ दैट हैज़ हेल्प्ड मी 20 इयर्स गोइंग फॉरवर्ड. वो जो आपने कहा कि एक चांस मैसेज था ऑन सोशल मीडिया जिससे काम शुरू हुआ, वो किसका मैसेज था? सो वो ये था कि बुशरा अंसारी की बेटी नरिमान, शी इज़ अ फ्रेंड, एंड मेहरीन आई थिंक वॉज प्लानिंग टू कम एंड स्टार्ट वर्किंग इन पाकिस्तान. तो वो अपने पुराने कुछ ड्रामों के ना क्लिप्स वगैरह शेयर करी थी, मैं भी उसको देखा करती थी, आई यूज टू फॉलो हर. सो शी हैड शेयर्ड दिस क्लिप फ्रॉम वन ऑफ आर प्लेज दैट वी डिड ऑन 23rd August, उसमें यासिर नवाज में, एंड इट वॉज अ स्टोरी ऑफ 3 फ्रेंड्स. वो मैं किसी से बात करी थी कि आजकल इस तरह की कहानियाँ नहीं बनती कि जस्ट फ्रेंड्स, जिनका आपस में कोई रोमांटिक रिलेशनशिप नहीं, कुछ भी नहीं है, दे जस्ट 3 फ्रेंड्स हैंगिंग आउट. सो देर वर 2 बॉयज़ इन मी. I was the NGO type of woman, and Yasir was, I think, some kind of a person who was trying very hard to marry his love interest and working very hard to get a job, and you know, ताकि वो उसको propose करे, शादी करे. और Ashley एक हमारा friend होता था, musician. He was playing the musician, trying to make it big in the world, you know, like break into the music world. So that was the story. And Mehreen ने वो share किया था social media पे, और Neri ने मुझे tag कर दिया. कि यू नो टूटू, यू नो लुक एट दिस, तुम कितना अच्छा काम करती थी, क्या करने, वापस आ जाओ, वापस कर लो काम. तो मैंने ऐसे ही नीचे लिख दिया, मैंने कहा हाँ नेहरी, आई एम थिंकिंग अबाउट इट, यू नो. इट वाज जस्ट लाइक, यू नो, वन ऑफ दोज डेज आप स्क्रॉल कर रहे हैं सोशल मीडिया पे, आपने लिख दिया एंड शी टैग्ड मेहरीन. And the next thing I know, Mehreen messages me on Instagram. This is fate. This is fate. And it happened. Yeah. And a Mehreen Jabbar drama came. Yeah. You know, it's not a small drama. Yeah. She's one of our finest directors. Absolutely. Zahir hai, ek तरह के रोल्स होते हैं हमारे ड्रामों में, मैटर्नल रोल्स होते हैं, या चलिए पुप्पी का रोल हो जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन आपके मैटर्नल रोल्स इंटरेस्टिंग हैं. यस, आई एम केयरफुल अबाउट चूजिंग वर्क एज वेल. दैट डजंट नेसेसरली कम फ्रॉम अ प्लेस ऑफ दैट ओ माई गॉड मैं नहीं करती. इट्स ऑल्सो बाई वर्च्यू ऑफ द फैक्ट दैट आई हैव अ सेपरेट लाइफ, लाइक आई हैव अ पैरेलल लाइफ एज अ टीचर. तो वेन आई हैव टू you know, balance two things, my life as a teacher and my life as an actor, that means ke I will not be taking every project that comes my way. Because itna time nahi hota, right? Achha. So usme I think mere paas ek ye window mil jati hai ke main wo drama choose kar loon jisme mujhe lag raha hai ke mere role mein एक मेरे कैरेक्टर की ट्रेजेक्ट्री है. मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो मेन रोल ना हो, लेकिन उसकी ट्रेजेक्ट्री होनी चाहिए, उसमें शेड्स होने चाहिए जिसको मैं करने को इन्जॉय करूँ. अच्छा, क्या ऐसे रोल्स, शेड्स वाले रोल्स क्या होते हैं बहुत से, कि कम ही आते हैं?
मेरे ख्याल में तो मुझे मिल गए हैं जब भी मेरा, हाँ, जब मेरा काम खत्म हुआ तो अगला मेरे पास एक शेड्स वाला ऑफर आ गई और मैंने वो ले लिया. लिसन, दिस इज डेस्टिनी. आई एम टेलिंग यू, अ लॉट ऑफ एक्ट्रेसेस प्लेइंग मैटरनल रोल्स डू गेट स्टक इन रट्स. और मुझे बहुत सी कहती हैं कि या तो हम अच्छी माँ बनेंगे या हम इविल सास बनेंगे, और तो कोई रोल होता ही नहीं है. लेकिन जब मैं आपके ही, जो अभी आपने एक स्मॉल सिलेक्शन ऑफ रोल्स जो अभी तक किए हैं, उसमें मुझे लगता है कि हैं शेड्स हैं. हालांकि कोई इविल रोल नहीं है नेसेसरली, बट द कैरेक्टर हैज समथिंग टू डू, समथिंग टू से, एंड यू कनेक्ट विद इट. यस, अल्हम्दुलिल्लाह. एंड आई थिंक जस्ट लाइक यू सेड, it's been destiny. Lucky. Great. Yes. Why the 20-year break? My last serial aired in 2003. Okay. And I came back, I think, in 2022 or 2023. 2023, I think, you aired in 2023. But yes, you were shooting with Mehreen before that. Yeah, also. But on screen I've come. Uh-huh. So huge break. So why? It was just life. I got married, I had my daughter, and jab Manahil choti thi, to 2003 tak Manahil jo thi, you know, she hadn't started school. So main us waqt tak bhi drama kar rahi thi. In fact, maine shaadi ke baad 3 drama kiye hain. Log mujhe kehte hain, ab shaadi ke, bahut sare logon ne mujhe kaha tumhare miyan ne tumhari acting band kara di. Maine kaha nahi yaar, maine to actually serials wagaira shaadi ke baad hi kiye. Usse pehle to main pad rahi thi. और पढ़ने के साथ मेरे सीरियल्स कम होते थे, सिंगल प्लेज उस जमाने में ज़्यादा होते थे, टेलीफिल्म्स एंड थिंग्स लाइक दैट. सो आई वाज डूइंग मोर ऑफ दैट. बट आई एक्चुअली डिड 2 to 3 सीरियल्स आफ्टर आई गॉट मैरिड, आफ्टर आई हैड माय फर्स्ट बेबी. सो दैट्स, यू नो, सम मिसकंसेप्शन इन पीपल्स ब्रेन्स. एनीवेज, मनाहिल व्हेन शी स्टार्टेड स्कूल, इट वॉज अराउंड द सेम टाइम व्हेन माई फादर इन लॉ ऑल्सो गॉट सिक. So, you know, we were a very close-knit family, my in-laws, and I was not comfortable leaving my kid with strangers. So, Manahil ka ye hota tha ki because we were in a joint family, uncle and auntie were together, so I was very comfortable leaving my daughter with them. Also, sometimes I would park her with my parents, but my mother was a professional, you know, wo to psychology ki department ki head thi, to unko apni naukri pe jana hota tha, behen bhi meri kaam kar rahi thi. So, udhar kam jaati thi Manahil, lekin in-laws ke saath mere, you know, adjustment Manahil ki, and uncle, my father-in-law was such a, you know, sweetheart, unke paas Manahil rehti thi. To jab मनाहिल का स्कूल टाइम स्टार्ट हुआ ना, अप्रॉक्सीमेटली उसी वक्त माय फादर इन लॉ गॉट सिक. सो व्हेन ही बिकेम बेड रिडन एंड देन उनकी बहुत बीमारी एंड यू नो वो चीज़ें चली, तो उस वक्त देन आई कुडंट लाइक गो ऑफ शूटिंग एंड लीव माय किड विद समबडी एंड देन टेकिंग हर टू स्कूल, बिकॉज दैट वाज फॉर मी अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट. यू नो, व्हेन यू स्टार्टिंग किड्स ऑफ इन स्कूल, बीइंग देयर विद देम इज़ इम्पॉर्टेंट, बिकॉज आई थिंक वो जो टाइम आप अपने बच्चों के साथ इनिशियल ईयर्स में बना लेना, वो बाद में नहीं आता. सो इट वॉज अ वेरी कॉन्शियस डिसीजन ऑन माई पार्ट दैट दिस वॉज द टाइम व्हेन आई वॉन्टेड टू बी विद माई डॉटर, आई वॉन्टेड टू बी विद माई किड्स, एंड दैट इज वाई आई स्टॉप टेकिंग ऑन प्रोजेक्ट्स. उसके बाद देन आई हैड माई सेकेंड किड एंड देन माई थर्ड किड, एंड बीच में देन आई स्टार्टेड टीचिंग. बट टेलीविजन वॉज अ लंबा कमिटमेंट होता है ना, जैसे हम बात करें कि पूरी रात शूट करें, अब तुम सोचो मैं अपने बच्चों को घर में छोड़ के पूरी रात शूटिंग पे चली जाऊँ, तो वो मेरे लिए ना दिल मेरा नहीं मानता था इस वजह से. द मनी वाज़न्ट दैट ग्रेट आइदर एट दैट टाइम, ये भी नहीं था कि आप बहुत अच्छा. आई हैव एवर डन टेलीविजन विद मनी, इवन नाउ, नॉट, हाँ, इवन नाउ. And I think that comes to us from our father. When Abba Vagaira were acting, you know how actors are paid. So, I mean, we didn't grow up in a star household. जैसे जैसे आजकल है, ठीक है. हमारे अब्बा के पास एक गाड़ी होती थी सेकेंड हैंड. उन्होंने अपनी पहली नई गाड़ी खरीदी थी, आई थिंक when I started university, perhaps. You know, that's the first time he bought a new car. Otherwise, we always had second-hand cars. ठीक है. माई मदर डिड नॉट नो हाउ टू ड्राइव एंड अब्बा गाड़ी लेके चले जाते थे. हम रिक्शों में, बसों में ट्रैवल करते थे, टैक्सीज में ट्रैवल करते थे. एंड माई फादर वॉज अ स्टार, बट इट वॉज नॉट अ स्टार फैमिली. ठीक है, वी वेंट टू नॉर्मल स्कूल्स, गुड स्कूल्स, नॉर्मल स्कूल्स. यूज टू गो ऑन वेकेशन ट्रेन में भी, जहाज में भी, बट इसी तरह होता था. ठीक है, घर में अपने काम हम खुद करते थे. वैन में आते जाते थे स्कूल, वैन आती थी, वैन से हम जाते थे, वैन से वापस आते थे. सो एंड अब्बू से हमने हमेशा ये सुना कि ही थॉट ऑफ हिज गिफ्ट, दिस वॉज अ गिफ्ट फॉर हिम, राइट, एंड ही प्रैक्टिस्ड इट फॉर द पैशन. It was never about the money. No, you associate a certain kind of socializing and a certain kind of glamorous lifestyle. Nahin.
Also, Abba kept his TV life and house life very separate. अच्छा हाँ, the two did not. क्योंकि? I don't know. Maybe it was by virtue of the fact that my mother was working and you know she had to go to work in the morning and so वो अगर अब्बा ने पार्टी करना भी होता था या जाना भी होता था उनके होते थे you know award nights हो रही हैं कोई एम्बेसी में कोई खाना हो रहा है या इनके अपने सो हम तो कभी उनमें ज़्यादा गए नहीं और मम्मा भी नहीं जाती थी बिकॉज शी हैड टू गो टू वर्क इन द मॉर्निंग सो यू नो आई थिंक बाई वर्च्यू ऑफ दैट इट वॉज जस्ट सेपरेट बट वॉट वी डिड डू विद हिम वॉज इंटरेस्टिंग एंड सो वी डिड अ लॉट ऑफ फिल्म्स विद हिम सो वी वॉच्ड उर्दू फिल्म्स एंड इंग्लिश फिल्म्स इन सिनेमा अब्बा हमें लेके जाते थे मम्मा नहीं लेके जाती थी एंड वी ऑल्सो डिड अ लॉट ऑफ स्टेज प्ले व्यूइंग विद हिम एंड वी डिड गैलरी शोज आर्ट शोज बिकॉज अब्बा की यू नो उस जमाने में देर वॉज लाइक अ लॉट ऑफ मिक्सिंग ऑफ यू नो लाइक द आर्टिस्ट लाइक अब्बा के सम ऑफ हिज क्लोज फ्रेंड्स वर यू नो स्कल्प्टर्स पेंटर्स हमारे घर में आना शायरों का भी अब्बा के बेस्ट फ्रेंड कमर जमील साहब ग्रेट पोएट पाकिस्तान के यू नो वन द कंटेम्प्रेरी मॉडर्निस्ट पोएट्स में से हैं उनका सो यू नो सो वी डिड अ लॉट ऑफ लाइक आर्ट रिलेटेड स्टफ विद हिम म्यूजियम्स जाना अब्बा के साथ इस तरह की चीज़ें पिकनिक्स पे हमारा दिल होता था अब्बा बिल्कुल ना जाएं हमारे साथ किधर हम बीच पे अगर चले गए अब्बा के साथ तो मतलब टखनों से ऊपर तो आप अंदर जा ही नहीं सकते पानी के डरते थे अल्लाह ओफ इट वाज सो बैड ही वुड नॉट लेट अस गो एंड हम कह रहे थे अब्बू को क्यों ले आए बीच पे आइडर लेके आए हमें नहीं लेकिन लेकिन जब आप उनके साथ मूवी देखने जाते थे तो ही वुड प्रोबेबली bring his experience there and he'd probably point out things that jo shayad normal koi no na notice kare nahi wo ek audience ki tarah hi dekhte the my father you know I'll tell you something he was not somebody who would impose his opinions on anybody acha ha humbering matlab duniya mein to maine dekha hai main unke interviews wagera bhi sunti thi baad mein you know and I would be like abba kya keh rahe hain mat kaha kare ye baatein kis tarah ki baatein aapne keh di you know so but bachchon pe na He never imposed his viewpoints. Yes, he made sure we were surrounded by a lot of stuff. Good films, Abba ki puri film collection hoti thi. So I acquired my taste of European cinema, Satyajit Ray ki filmein, Pakistan ki greats. Maine kaha na, hum Pakistani filmein Abbu ke saath jaakar dekhte the cinema mein. Hum jaate the. We actually watched films with him. So, you know, he made sure that we had a very diverse kind of exposure to culture. ठीक है बट ही वुड नेवर सिट डाउन एंड पॉइंट आउट के ये है या यूँ है नहीं इट वॉज ऑलवेज के देखा करो देखना ज़रूरी है जैसे मुझे उन्होंने कहा पर्शियन सीखो तुम्हारे लिए क्यों ज़रूरी है पर्शियन सीखना बिकॉज अ लॉट ऑफ आर कल्चर इज इन द लैंग्वेज पर्शियन सो वैन यू कैनॉट अंडरस्टैंड द लैंग्वेज ऑल ऑफ दैट इज़ लॉस्ट फॉर यू एंड मेरी वैसे भी उर्दू भी कोई इतनी ज़बरदस्त नहीं थी तो मुझे बड़ा कहते थे बेटा पर्शियन ज़रूर सीखो लिखी कोशिश की थी आई एम नॉट अ लिंग्विस्ट माई यंगर सिस्टर has the gift of you know languages तो वो बड़ी जल्दी पिकअप कर लेती है तो मैंने कोशिश तो की थी लेकिन पर्शियन मुझे नहीं आई आपने अपने बच्चों को यही बातें कही पर्शियन सीखो नहीं मैंने कहा उर्दू सीखो पर्शियन तो बड़ी दूर की बात है उनकी तो उर्दू ठीक नहीं है मैंने कहा उर्दू सीखो प्लीज तो आजकल के बच्चों की उर्दू बहुत खराब है और जरूरी है कि हम बच्चों पे वो कहें मैं हाँ बिल्कुल नहीं कदर करो अपनी ज़बान या यू नो एज यू ग्रो ओल्डर एंड यू रियलाइज कि वाकई में देयर इज क्वाइट अ ह्यूज बॉडी ऑफ नॉलेज दैट इज इन उर्दू which is actually lost to you when you do not understand you can't read you cannot comprehend aur phir hum kehte hain ki hamare paas wo knowledge nahi hai magar wo knowledge hai it's just that ke kyunki wo angrezi mein nahi hai to hame lagta hai wo hai hi nahi so it's like a you know erasure of identity an erasure in your own pride true your construct of what it means to be a person who is pakistani with a rich cultural heritage behind you You know, all of that gets lost. अच्छा तो फिर because वो जो शुरू वाला सवाल था कि because you got busy with children and then teaching took over, you didn't return to acting for 20 years. It was just something which happened over the course of time. Yes. क्योंकि आप ये जो timings थे acting के या आप बच्चों के साथ उस वक्त manage नहीं कर सकती थी. हो नहीं सकता था. लेकिन फिर आपने roles जो शायद उस वक्त आपको मिल जाते और जाहिर है उसके बीच में TV boom भी आया, channels आए. टाइम्स चेंज हो गए टीवी का पूरा एक द लैंडस्केप चेंज टीवीज लैंडस्केप चेंज राइट डिड यू एवर रिग्रेट इट कि मैं होती इधर आई कुड हैव यू नो बीन पार्ट ऑफ द बूम दैट केम इन पाकिस्तानी नो नो आई हैव नो रिग्रेट्स
Achha. I have no regrets. Like I said, and like you've pointed out, Alhamdulillah, I'm getting the kind of roles that I'm enjoying doing. So what's the issue? I also don't believe in looking back towards the past too much. Matlab, theek hai, that was a choice I made and I'm happy with my choices. And now I have made a choice to keep both things going. So I'm happy with my choices. Achha. Aur tab bhi aur abhi, it was never about the money. And even for your father, it was never about the money. But it needs to be about the money to some extent in order to earn for the home. Uh-huh. So I understand what you're saying. And let me rephrase this. So it wasn't about the money. So money is not the driving force. But my right. Huh, of course. Fair payment. Fair demand. That's a different thing. That's a different lens that you put on it, right? So if I say it's not about the money, it doesn't mean that I'm going to do it for free. I will demand what I think I require or which I deserve and I will stick by that. Okay? And I will also make sure that when I'm asking for an amount, I deliver. Okay. I'm very, very conscious of that. That when I have a commitment, I have to do it completely. But I will not do this because I have to do this because I have to earn money. This is my orientation. So I will clear this. It's not that I am doing something in the free. Absolutely. Or I will do something in pathetic type amounts. It's not that. And it's not that you will do a pathetic role because money is good. Because money is not first priority. Na? That's what you're saying, right? Yes. It's about, I love doing it and I want to feel happy when I do it. I want to come back feeling fulfilled about it, right? If I'm going to come back home feeling, oh my God, this is a burden, then what's the fun in it? As a single parent though, is it tough because financial aapke upar burden zyada aa jata hai? You've got kids, you have college fees to pay and groceries and whatnot. Being a single parent is tough in some ways. I think Allah ka shukar hai ki main mere upar financial burden ka itna masla nahi hai. Comfortable hai. Allah ka shukar hai. Also because I've worked. Hai na? So I think if I had not been a career woman, if I had not worked, then it might have been a different ball game for me. But I worked throughout my married life. I had a life of my own, which was separate from my husband, financially and otherwise as well. And I think that I was able to find myself after he passed away. So I think it's important. That's something that I feel all women should think about. Okay, you need to have a life. It can be a life like doing things away from your husband because aapko ek, emotionally bhi aapko ek, break chahiye. Engagement chahiye hoti hai. Something to do, something which is your own, which is separate from the husband, right? Something that you do. Wo zaruri hota hai aapke liye. Bachchon se alag, miyan se alag. Ek aapki cheez. Wo zaruri hota hai. And uske ilawa, I do believe in female independence, financial independence as well. It's not about ki main usse zyada kama loon ya mere, you know, uske upar uska haq nahi hai, aisi koi cheez nahi hai. But why not have financial independence? Your mazhab allows it. So what's the issue? So your husband, I think, died suddenly, right? Yes. It was a sudden death. Yes. And sudden death mein aap bilkul mentally prepared nahi hote. Bachche bhi chote the. It was 4 years back. Haan, toh bachche, aap, teenagers and जी. Younger, right? जी. What kept you going was the fact that aapka ek apna bhi kaam tha jisse aap distract bilkul apni is takleef se hat kar aap uske andar apne aap ko involve kar sakti thi. It kept you going? I think that was part of it, but also I'm a great believer in the divine. So Allah ki marzi. That has to come first. Mm-hmm. And you know that I don't think for me it was never a conflict situation. It was Allah ki mercy. That's the first thing. Then you move on to okay, jab ab maine maan liya hai ki ye Allah ki mercy hai, toh then you move forward. What next? So then the next thing was that I had my a job, I had a career. I also nature of role, new role. I have to change, become something else. So, and I had a great support system. Mm. My support system, great family, great in-laws, great friends. That was one. Then, Zahid's well-wishers. Very interesting. Abba mujhe hamesha kehte the ki logon ki na, achhe log jo hote hai na,
उनकी गुडविल जो उनके लिए ना बड़ी अलामिया आसानियाँ करता है, ये बात उस वक्त इतनी समझ नहीं आती थी. जब ज़ाहिद का इंतकाल हुआ है तो अगेन ज़ाहिद वॉज ऑल्सो वेरी प्राइवेट, सो यू नो आई वॉज़ वेरी फेमिलियर विद हिज वर्क पीपल एंड उसका भी वर्क और चीज़ें अलग ऑल्सो वी बट लाइक डिफरेंट फील्ड्स. मतलब ही वॉज अ कॉर्पोरेट गाय एंड आई वॉज लाइक अ क्रिएटिव पर्सन इन दिस वैली एंड ऑल्सो totally different social circles and things like that. So I wasn't really into his social circle and he wasn't really into my social circle and we were very okay with that. Koi masla nahi hai. Aap apne logon mein ghoome, hum apne logon mein ghoom rahe hain. To uske I think I realized and I found out and this aspect of his personality after his passing away, that he was a great giver and a very loved person. A lot of people spoke to me about his humility. Now in a marriage, you know, you don't really come across, matlab mia hai humility, aap us tarah se nahi us cheez ko experience karte na, lekin jab uski death ho gayi to people would speak about these values and they would come to me and offer help or offer support or just, you know, just speaking about him in a good way, you derive so much positive energy from that and that kind of like goes into you and pushes you to be able to handle your life better. How amazing. It's so good, you know. I have been blessed with these things. So uski goodwill has gone so you know, has taken us forward in life in so many ways. It's not about the money. Wohi maine kaha na, paisa nahi hai. Paise se koi farak nahi padta. Uski goodwill jo hai usne hame itna aage kiya. It's incredible. Yeah, it is. It is. Haan ji. And your father's goodwill. Abba ki goodwill also. Yes, of course. Yeah. अच्छा वो तो बड़े वैसे भी हमारी चीज़ है ना, मतलब हम तलत हुसैन के बच्चे होते थे तो हमें CNIC वाले लोग जल्दी काम करवा देते थे, या कोई तो फायदा ना हो जाते थे ना कि मतलब तलत साहब के बच्चे नहीं नहीं हम आपका काम करवा, ये नहीं कि लाइन नहीं कटती थी, लाइन नहीं कटती थी, लेकिन यू नो दे वुड रिगार्ड. रेस्टोरेंट में टेबल जल्दी मिल जाती थी, वो तो खैर होता था. इतना तो होगा ना. नहीं नहीं वो तो होता था, ऑब्वियसली ही वाज अ स्टार. Huh. So it was always pleasure traveling with him and going to restaurants because you got the star treatment. But वैसे ये है कि because of his उसकी वैसे लोग ख्याल आपको जल्दी मिल जाता था लोगों से, लाइनें वाइनें नहीं हमने कभी काटी. डॉक्टर के यहाँ भी वेट नहीं करना पड़ता होगा. डॉक्टर के पास भी नहीं वेट करना. Oh my God. लेकिन जब मेरी शादी हुई ना, huh. जब मेरी शादी हुई तो फिर मैंने कहा है अब तलत हुसैन के बच्चे नहीं, अब आप ज़ाहिद की बीवी बन गई हैं तो अब आपको लाइनों में लंबा लंबा लगना पड़ रहा है. लगना पड़ा बिल्कुल. देन यू डू एवरीथिंग. ओके चले बैक टू द रियल वर्ल्ड, यू नो वी केम बैक टू द रियल वर्ल्ड. बट द वर्ल्ड रियली आई मीन, हालांकि सबको पता तो बीमार थे बहुत टाइम से एंड यू वुड पोस्ट अबाउट इट आल्सो. व्हेन ही डाइड आई डोंट थिंक, आई थिंक द कंट्री क्राइड, एवरीबॉडी वाज सो अपसेट. हालांकि पता था बीमार है बहुत टाइम से. वाज इट अ वेरी लॉन्ग इलनेस दैट ही वाज सफरिंग फ्रॉम? Abba had dementia and he had it for some time. 4-5 saal se shayad zyada. Unka jo dementia tha, that was the most painful to watch. It takes away so many things. It's not easy when you're sitting with your father and they'll ask you ke haan aap kaun hai. You know, it's a shock. या वो आपको कह रहे होंगे कि यू नो यू आर अ वेरी बैड पर्सन बिकॉज ही इज़ नॉट एबल टू रिकग्नाइज यू और ही इज़ थिंकिंग दैट यू आर समबडी एल्स. इट किल्स यू व्हेन यू सी दैट दे कांट परहैप्स होल्ड देयर फोर्क प्रॉपरली और दे फॉरगॉटन हाउ टू साइन देयर नेम और to watch him struggle with the reading. He loved books. My father was an avid reader. Unki itni badi library hai. Us din mujhse kisi ne pucha na ki ab kitni kitabein hongi, 1000, and I said nahi 1000 to nahi, shayad 15000 16000 itni kitabein hongi. So we're trying to actually organize his books, and he loved books and he was a great reader. I got my love for reading from him as well. So, you know, to see him struggle, not being able to read, not being able to follow, it's very, very painful.
So the dementia, it's a silent killer. It just finishes you off. Abbu got sick with a lung infection towards the end. He was a smoker. I think bahana to phir end mein banna hota hai na. Dementia aapko us tarah se kill to nahi karta. Lekin ye ke wo ek alag trajectory thi, but jo wo end mein unko jo problems, complications hue, that was due to his lungs not being able to, cope. Okay. Yes, that was it. I also feel that I have experienced loss of a husband, and I have experienced loss of my father. And I think the loss of my father has been a totally different ballgame from the loss of a husband. And I think I've been more sensitive, perhaps. I find grappling with Abba's loss more. More difficult. More difficult. It's weird. It's really weird. And I keep thinking about this, and I think that perhaps Zahir ke baad na, I had to take on a role. Haan, you had kids to look after, a house to run. But Abba ke baad, to I'm not taking on any role. I see my mother do that, right? Mm-hmm. But it's like I just feel meri zindagi se na ek badi presence khatam ho gayi hai. Achha, to चार पाँच साल से डिमेंशिया था, यानी बाय द टाइम द लंग इन्फेक्शन केम इन, इट मस्ट हैव गॉटन रियली वर्स, राइट? चार साल तक तो हाँ. आई मीन देर आर मल्टीपल थिंग्स, लाइक ही अबा ऑल्सो हेटेड गेटिंग सिक. ही वॉज माशाल्लाह, ही लेड अ वेरी गुड लाइफ. ही वॉज अ हेल्दी गाय. उनको कोई बीमारियाँ उस तरह से नहीं थी ना, कोई ब्लड प्रेशर नहीं, कोई शुगर नहीं, कुछ भी नहीं, माशाल्लाह. नो हार्ट इशूज, ऑल गुड. सो ही वॉज अ रोबस्ट हेल्दी पर्सन, ड्राइविंग अराउंड, डूइंग हिज ओन स्टाफ, वॉकिंग, ऑल ऑफ दैट. बट टूवर्ड्स द एंड द डिमेंशिया सॉर्ट ऑफ लाइक किक्ड इन सो क्विकली. वी सॉ हिम डिटीरियरेट सो क्विकली. एंड yeah, I think it was coming to terms with the fact that it is now progressing, and it's progressing very, very fast. So that was painful to watch. It was painful to watch. And does life slow down when you have a sick parent? Because बार बार आपका दिमाग उस तरफ जा रहा होता है, आप बार बार उधर चक्कर मार रहे हैं, help कर रहे हैं किसी किसी तरह. शायद मैंने इतनी help तो नहीं की. अम्मी बेचारी ज़्यादा ख्याल रखती थी अबू का. She was with him all the time. My brother and my bhabhi and their kid, because they lived together. I lived separately. But yes, the good thing was that I was able to spend more time with Abba towards the last 6 months of his life. You know, I was able to talk to him. Play music with him, read to him occasionally. बच्चों को भी time मिल गया उनके साथ थोड़ा ज़्यादा, because मैं उस वक्त break पर भी थी. I was not teaching. I had taken a 6 month sabbatical, तो I got that time. Allah works in strange ways. So that 6 months, you know, I spent with him. And when the sabbatical was coming to the end, that's when Abba passed away. So I think that way it was good. You got to spend time with him. Yeah, I got to spend time with him. He was a great father. He was a great man. He is always going to be. He's an institute in Pakistan. He's our greatest actor, one of our greatest actors. And thank you. बात ये, आप जब ये बताती ना, हमेशा मैंने ऑनलाइन देखा तो प्रोलॉन्ग्ड इलनेस लिखा हुआ होता था. आई डिडंट नो दैट इट वाज एडवांस्ड डिमेंशिया. इट इज नॉट एक्सप्लेन्ड इन अ लॉट ऑफ प्लेसेस. मे बी इट्स रिटन समवेयर, आई डिडंट सी इट. नो, वी डिडंट वांट टू टॉक टू मच अबाउट इट. माय मदर वाज वेरी प्राइवेट अबाउट इट. आई थिंक मैं ये कह रही हूँ ना कि डिमेंशिया ऐसी चीज़ है जिसमें ना आपकी बंदा तो जो सफ़र कर रहा होता है, मुझे नहीं पता. वी कैन नेवर टेल कि उनको क्या फील हो रहा होगा, बिकॉज देन यू कैन नॉट टॉक टू देम. बिकॉज एंड फिजिकली दे आर फाइन, इट्स द माइंड व्हिच इज. यस, बट इट इज, इट टेक्स इट्स टोल ऑन द पीपल अराउंड यू. सो अम्मी, आई एम श्योर शी वेंट थ्रू हेल, बिकॉज फॉर हर सीइंग दिस मैन दैट शी लिव विद ऑल हर लाइफ. जस्ट लाइक आई सेड ना, कि मैं अगर अपसेट हो रही थी कि वो पढ़ नहीं सकते, अम्मी ने मुझे कहा था कि बेटा वो पेज को ना पलटते रहते हैं. और ये वो बंदा है जो कि पूरा वक्त लिखता था. माई फादर वॉज अ ग्रेट राइटर, लिखते भी थे, पढ़ते भी थे. तो अम्मी के लिए ना, वॉचिंग हिम लाइक दैट वॉज रियली, इट किल्ड हर. शी वॉज, बट माई मदर इज अ स्ट्रॉन्ग वुमन, हा, वेरी स्ट्रॉन्ग. वही मैं सोची ना कि हमें तलत हुसैन वही पता है, द डायनामिक एक्टर. वी रिमेंबर हिज वॉइस, वी रिमेंबर हिज रोल्स.
एंड टू थिंक के लेकिन 4-5 साल तक वो जिंदा तो थे लेकिन उनका दिमाग वो नहीं था या वो खुद वो नहीं थे जो वो होते थे. ऑल द थिंग्स दैट ही लव्ड ही कुडंट डू एनी मोर एंड द पीपल दैट ही लव्ड वर सफरिंग विद हिम. अच्छा मज़े की चीज़ थी कि बड़ी सारी चीज़ें वो भूले भी लेकिन जैसे हम उनको ना टी वी पर लगा देते थे कि देखें ये कौन है ये कौन है. सो ही वुड से हाँ हाँ ये तो मैं हूँ. हम कहते थे लगे रहने दें, कहते थे नहीं बस अब बंद कर दो. तो ही न्यू दैट हाँ ही रिमेम्बर्ड. एक आध दफ़ा ये भी बड़े मज़े की बात हुई कि जैसे ना जब उनका दो साल पहले की बात होगी मे बी व्हेन वी स्टॉप्ड हिम फ्रॉम ड्राइविंग. हमने कहा अब आप गाड़ी बंद कर दें बिकॉज वो भूल जाते थे रास्ते ना. तो बिकॉज ही लव्ड हिज कार्स एंड ही लव्ड हिज गैजेट्स ही वांटेड हिज मोबाइल ही वांटेड हिज लैपटॉप ही वाज जस्ट दैट काइंड ऑफ पर्सन वेरी टेक सेवी. माय फर्स्ट लैपटॉप ही बॉट मी एंड ही वुडंट टॉक अबाउट. सो अब मैं पैसों की बात उस वक्त कर रही थी कि वैसे तो बड़े वो सूफी मिजाज टाइप के होते थे लेकिन एप्पल मैक हैं मैक चाहिए उनको. सो ही वाज अ टेक गाय ही लव्ड हिज टेक्नोलॉजी में कॉम्प्रोमाइज नहीं करते उसमें नहीं कॉम्प्रोमाइज. सो माय फर्स्ट लैपटॉप ही बॉट फॉर मी माय फर्स्ट फोन ही बॉट फॉर मी यू नो. तो उस तरह से सो ही रास्ते भूल जाते थे. तो मैंने उन्हें कहा कि एक दिन घूम गए अब हम ढूंढ रहे हैं उनको कि कहाँ हैं. वी कुडंट फिगर आउट बिकॉज ही लेफ्ट हिज मोबाइल होम सो वी कुडंट इवन कॉल हिम. सो हम पूरे शहर में ढूंढते रहे. आर्ट्स काउंसिल गए. आर्ट्स काउंसिल वाले उनका इतना ख्याल रखते थे कि भाई यहाँ तो नहीं आ गए. तो दे ऑल्सो सेंट आउट लाइक अ मैसेज यू नो अहमद शाह एंड ऑल दीज पीपल दे न्यू अबू वॉज अनवेल एंड वॉट अ सपोर्ट सिस्टम दे गेव हिम ऑल्सो यू नो. सो आई फाइनली आ गए घर. तो मैंने कहा कि कहाँ थे आप. हम पूछ रहे थे ना. तो अम्मी ने उन्हें कहा कि फिर किस तरह आपको घर कैसे मिला. तो उनका मैंने किसी से पूछा था कि उन्होंने फिर मुझे बताया कि आपका घर इस तरफ है तो फिर मैं आ गया. तो मैंने कहा अब आप पहले ही उनसे पूछ लेते आप बता देते कि आपको भूल गया है. तो कहते हैं मैं तलत हुसैन हूँ. मैं उनको ये कैसे कह सकता था कि मैं भूल गया हूँ. सो यू नो ही रिमेंबर दैट. मैंने कहा ओह माय गॉड अब्बा अभी भी आपको ये है कि मैं तलत हुसैन हूँ. मेरे को ये नहीं बता सकते मैं भूल गया हूँ घर. बट यू नो समबडी वॉज काइंड इनफ टू काइंड ऑफ लाइक टेल हिम कि यू नो आई नो वेयर यू लिव एंड इफ यू आर स्ट्रगलिंग विद. आई थिंक माय ब्रदर लेटर ऑन टोल्ड अस दैट मे बी ही वॉज जस्ट यू नो लाइक गोइंग अराउंड इन दैट सेम विसिनिटी. सो somebody realized that he's lost. Yeah. And then they pointed out that you know your house is somewhere around that area. So go. So he came back. आ गए थे. But you know 5 hours not knowing where he is. Isn't it? It's aging parents. It can really kill you. Yes. Seeing your parents age and becoming helpless. Yes. And I मैंने ये एक कहीं और भी कहा था कि यू नो इस तरह की जो बीमारी है ना डिमेंशिया वगैरह इनका फैमिली डायनामिक से बड़ा इंपॉर्टेंट लिंक है. तो पहले भी होते थे लोगों को डिमेंशिया वगैरह पहले भी होता था लेकिन क्योंकि जॉइंट फैमिलीज होती थी ना तो उसके अंदर देयर वर पीपल लुकिंग आफ्टर अ लॉट ऑफ पीपल जॉइनिंग इन एंड शेयरिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटीज. हाँ तो ना उस तरह से हमें बर्डन नहीं फील होता था. लेकिन अब क्योंकि हमारी सोसाइटी भी इवॉल्व कर गई है फैमिलीज न्यूक्लियर फैमिलीज हो चुकी हैं सो इसमें इट्स मोर डिफिकल्ट. जैसे मैंने कहा देन यू नीड अ हेल्पर देन यू नीड टू कीप एन आई ऑन द हेल्पर. देयर आर सो मेनी इंट्रिकेसीज टू दैट. बिल्कुल. एंड यू नो द बर्डन ज़्यादातर चलो अम्मी के ऊपर रहा बट भाई और भाभी भी थे यू नो ग्रे. मैंने कहा कि दे वर ग्रेट सपोर्ट. माय ब्रदर्स डॉटर फेहा अब्बा की जान थी वो. You know, किसी को ना सबको भूल जाते थे लेकिन वो फेहा को नहीं भूलते थे. अब मेरी भाभी को नहीं भूलते थे. अच्छा. नहीं भूलते थे कि उनको पता था कि ये सुबल है ये फेहा है. और मामा को भी नहीं भूलते थे. हमें भूल जाते थे कभी कभार. लिसन ये कितनी बार सुनने में आता है कि ये फलाना एक्टर खैर ये तो तलत हुसैन साहब थे ये तो ही वॉज इन डिफरेंट लीग ऑल टुगेदर. लेकिन बहुत बार मैं पढ़ती हूँ और सुनती हूँ कि फलाना बहुत बड़े एक्टर थे और देखो कि बुढ़ापे में आके वो अपने बिल्स भी नहीं पे कर पाए. बुढ़ापे में आके उनका ये हाल हो गया और पाकिस्तान में आर्टिस्ट की कोई वो नहीं है फाइनेंशियल सिक्योरिटी नहीं है. बट योर फादर मैनेज टू इवेड दिस. Was he a good businessman also, investing in the right places? No, no. He was actually not good with money at all. So then your mother must have been good with money. I think, ha, it's always a combo of people. And again, Ammi was a career woman, right? Hmm. So हमारे घर में stability जो थी वो मामा से आती थी. अब्बा से नहीं आती थी. अब्बा was के artist मिजाज बंदा थे वो.
आज मैंने ये ड्रामा करना है, आज मैंने नहीं करना, मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मुझे रोल अच्छे नहीं लग रहे, मैंने नहीं करना. सो हमारे घर में वो अब्बा जो थे वो टेम्परमेंटल और उस तरह के थे. पैसे तो आते थे उनसे ऑब्वियसली बिकॉज ही वॉज अ स्टार एंड ही वुड मेक मनी एंड ही अंडरस्टैंडिंग, तो वो एक अलग चीज़ होती थी. बट द स्टेबिलिटी इन आर हाउस होल्ड केम फ्रॉम मम बिकॉज शी वॉज लाइक द वन हु हैड अ स्टेबल जॉब जो कभी नहीं चेंज होनी थी, वो हमेशा चलती रही, यू नो टाइप ऑफ थिंग. हैविंग सेड दैट, what you're talking about in terms of actors in Pakistan and the way we hear of a lot of them having difficulties in their life, so that stands true. Acha. Ha. Wo, I think ये एक अलग चीज़ है कि इंडिविजुअल्स किस तरह के हैं. यू नो देर आर एक्टर्स हु आर एबल टू मेक देयर लाइफ, देयर स्मार्ट बिजनेस पीपल और व्हाटएवर, उनका. लेकिन द पॉइंट दैट इज इम्पॉर्टेंट ओवर हियर टू नोट इज दैट पाकिस्तान में हमारे पास क्योंकि रेगुलेशंस और चीज़ें सही नहीं हैं, ठीक है, ना आपकी कोई एक्टर्स इक्विटी है जो कि आपके अमाउंट्स को, चीज़ों को मॉडिफाई करे, ठीक है ना. आपके एक्टर के पास लाइफ इंश्योरेंस नहीं होती, ठीक है. आप किस तरह, आप क्योंकि आपका किसी जगह से कॉन्ट्रैक्ट नहीं है ना, आप कहीं के एम्प्लॉय नहीं हैं, तो वो सारे बेनिफिट्स जो एक एम्प्लॉयमेंट आपके लिए लेके आती है वो इन लोगों के पास से मिसिंग हो जाती है. फ्रीलांसर्स है ना, दे आर फ्रीलांसर्स. सो ऑब्वियसली all the issues that come and are part and parcel of a freelance life becomes you know imposed on them. So that is something that needs to be thought about because internationally artists ki you know councils hote hain, leagues hoti hain, bodies hoti hain jiske andar unke rights aur cheezon ko rakha jata hai, phir unhi ke hawale se aapki group insurances ho jati hain, aapko benefits milte hain. गवर्नमेंट की स्टाइपेंड्स होती हैं, गवर्नमेंट की आपको यू नो बेनिफिट्स मिल रहे होते हैं, टैक्स कितना लगना कितनी. अच्छा, पढ़े लिखे नहीं होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट्स किस तरह के साइन कर दिए, किस तरह के बना दिए हैं, पेमेंट्स हुई हैं नहीं हुई हैं, रिकवरी का कोई मैकेनिज्म नहीं है. अगर आपका पैसा डूब गया तो डूब गया, किसी ने मना कर दिया कि मैं पैसे नहीं दे रहा, आप क्या कर लेंगे, यू नो. सो दीज आर द काइंड ऑफ थिंग्स दैट नीड टू बी स्ट्रीमलाइंड. And I think I would like to mention ACT over here. Yeah, ACT, I was thinking of ACT yeah. right now. No, yes. ACT has done, I think, a tremendous job. Kudos to, you know, Atika. Really, she and her team has, I think, started bilkul in the right place where they are now streamlining and implementing and talking about rights. Yes. They've created a body jisse at least sensitized people to their rights. Acha, baat sunne, jab aapne wo 2-decade-long break li, toh, did your father say, क्यों क्या? He did. इतना उन्होंने मुझे because you were following in his footsteps, right? फिर मैंने पता है अभी पिछले दिनों ना क्रोज, there's a platform called the Crows and I told my story, so they ask you to come and tell your story. So मैंने अपनी story सुनाई थी, उसके अंदर it was I spoke about this aspect how Abbu really used to like you know मुझे डांटते थे कि तुमने तो अपनी ज़िंदगी बस ख़त्म ही कर दी है, तुमने तो किया ही नहीं, तुम इतनी टैलेंटेड थी और तुम्हें काम करना चाहिए था. तो फिर मैं उन्हें कहती थी कि अब्बा आप मुझे ऐसे क्यों कहते हैं, मेरी अभी प्रायोरिटी है ना कि मैं अपने बच्चों के साथ या मैं अपने घर में इस वक्त टाइम लगाना चाहती हूँ. तो मगर वो बड़े मुझसे नाराज़ होते, यू वेस्टेड योर टैलेंट, ही वुड टेल मी, बट ही लाइक्ड योर वर्क. एट लीस्ट आई एम हैप्पी अबाउट दैट, दैट ही लाइक्ड माय वर्क, ही थॉट आई वाज अ गुड, यू नो आई वाज एबल टू डू जस्टिस टू माय एक्टिंग. ही इज आवर फाइनेस्ट एक्टर. बड़े वो बड़े बड़े डांटते थे वरना ना, तो इतने क्रिटिकल भी होते थे, बट ये मुझे पता है कि वो उस चीज़ से खुश होते थे. लेकिन जब मैंने टीचिंग स्टार्ट की तो वो बड़े खुश थे. अच्छा. अल्लाह, ही वाज सो प्राउड ऑफ मी, ही वुड टेल एवरीबॉडी कि मेरी बेटी प्रोफेसर बन गई है, मेरी बेटी पढ़ाती है, हर एक को बता देते हैं, यू नो मेरी बेटी जो है ना वो इंडस वैली स्कूल ऑफ आर्ट एंड आर्किटेक्चर में प्रोफेसर है. अब तो पढ़ा भी रही हैं और एक्टिंग भी, आप दोनों कर रहे हैं. देखिए, लेकिन अब्बा को शायद पता था कि मैं एक्ट कर रही हूँ, बिकॉज व्हेन यू ही एंड तो ही वॉज ओके, लाइक ही वुड रिकग्नाइज. मैंने उन्हें कहा ना एक दफ़ा जाके, मैंने कहा अब्बा कौन है ये, हाँ ये तो तुम हो, बुढ़ियों की तरह बाल अपने तुमने वाइट कर लिए, बुढ़ियों की तरह तुमने अपने बाल वाइट कर लिए, कैसे तुमने बाल वाइट किए हैं उसके अंदर, मुझे कहते हैं. बट इट सूटेड यू सो मच, दिस सूट्स यू आल्सो, दिस वाज डिलिबरेट. उन्होंने कहा था इत्शाम ने कि इस तरह करें आप अपने. नहीं नहीं, मेरे बाल, आई केप माय, आई यूज्ड टू हैव सॉल्ट एंड पेपर हेयर. या सो मैं, बट नाउ यू डोंट ना, सो आई वंडर्ड दैट परहैप्स फॉर यू ही पर्टिकुलरली दे वांटेड यू टू हैव सॉल्ट एंड पेपर. या या, ही थॉट दैट इट वेंट विद द कैरेक्टर एंड आई कैरीड इट वेल, आई कैरीड इट थ्रू ज़ुल्म आल्सो एंड द डाई इज रीसेंट.
recent I have dyed my hair and I had been thinking about it for a pretty long time. So when I was jawan, I used to have salt and pepper hair, and now all my friends have decided to go salt and pepper and I decided to dye my hair. Such a rebel. You are such a rebel. Kya aapka rebellion bas itna hi hai. This has been great fun. It's been great fun. Thank you so much. Thank you so much.